और इस वक्त एक बड़ी खबर आपको बता दें, कफ सिरप कांड में सरकार का बहुत बड़ा एक्शन हुआ है। 20 बच्चों की मौत के गुनहगार पर कार्रवाई हुई है। जहरीली सिरप बनाने वाली कंपनी का मालिक गिरफ्तार हो गया है। श्रीसन फार्मास्यूटिकल का मालिक रंगनाथन गिरफ्तार हुआ है। मध्य प्रदेश पुलिस ने चेन्नई से रंगनाथन को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें, बच्चों की मौत के बाद रंगनाथन फरार हो गया था। मध्य प्रदेश पुलिस ने रंगनाथन पर 20,000 का इनाम घोषित किया था। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, जानलेवा कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के मामले में मध्य प्रदेश पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए श्रीसन मेडिकल्स के मालिक रंगनाथन को हिरासत में ले लिया है। ये कार्रवाई उस दिल दहला देने वाली घटना के बाद हुई है, जिसमें कथित रूप से दूषित कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हो गई थी। हिरासत में लिए जाने के बाद रंगनाथन से इस पूरे मामले के संबंध में पूछताछ की जा रही है। इससे पहले मध्य प्रदेश पुलिस ने इस गंभीर मामले को देखते हुए श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के फरार मालिकों पर इनाम घोषित किया था। पुलिस ने आरोपियों की गिरफ्तारी में मदद करने वाले व्यक्ति को 20,000 रुपए का नकद इनाम देने की घोषणा की थी। इसके साथ ही कंपनी के फरार मालिकों की जल्द गिरफ्तारी सुनिश्चित करने के लिए एक विशेष SIT टीम का भी गठन किया था, जिसका परिणाम रंगनाथन की गिरफ्तारी के रूप में सामने आया है। मध्य प्रदेश में इस जहरीले कफ सिरप के सेवन से कई बच्चों की किडनी खराब हो गई थी। इलाज के दौरान अब तक कुल 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। केरल और मध्य प्रदेश समेत विभिन्न राज्यों में भी इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तमिलनाडु सरकार ने 1 अक्टूबर से कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बिक्री पर प्रतिबंध लगाते हुए दवा के स्टॉक को बाजार से हटाने का आदेश दिया है। और इस कफ सिरप के चलते राजस्थान में भी कई बच्चों की मौत हो गई थी। हालांकि राजस्थान सरकार का ये दावा है कि किसी भी बच्चे की मौत दवा के सेवन से नहीं हुई थी, लेकिन राजस्थान से उलट मध्य प्रदेश में दवा को न सिर्फ बैन किया, बल्कि दवा बनाने वाली कंपनी के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार भी कर दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर, जानलेवा कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के मामले में बच्चों की मौत के बाद ये बड़ा एक्शन हुआ है।